हेलो अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका अपना सन। वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। तो आज मेरे कज़न ने गाड़ी ली है आल्टो 2020। कैसा लगा मेरा मजाक? तो आज हम उस पे जा रहे हैं, आपको रिव्यू दूंगा। तो आइए चलें हम। क्या हाल है साद भाई? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। आप कैसे हैं हसन? मैं ठीक। नई गाड़ी में बैठ के आपको कैसा फील हो रहा है? मैं नहीं बताऊंगा। जी बहुत अच्छा फील हो रहा है मुझे इस गाड़ी में बैठ के, और बहुत ही अच्छी गाड़ी है ये माशाल्लाह। तो इसमें क्या फीचर ना? ये गुफ्तगू नहीं करने दे रही है कौम, ये कौम नहीं बोलने दे रही है। देखिए, अगर देखा जाए तो इसमें फीचर्स तो बहुत ज्यादा है जो बंदा सुजुकी से एक्सपेक्ट नहीं करता। इसमें बहुत सारे फीचर्स हैं, और मतलब ये मेहरान की रिप्लेसमेंट में दी गई है, तो उसके लिहाज से देखा जाए तो बहुत आला फीचर्स हैं इसके अंदर। एयर बैग्स हैं, ABS ब्रेक्स हैं, उसके अलावा इसके 660 इंच। साद भाई ने इसमें बुफर भी लगाए हुए हैं। तो नॉट इंटरेस्टेड यार, मुझे सुनना ही नहीं है। अबे साले, साद भाई हमें इसका चेक कराएं साउंड कैसा है। दिल विच बह गई बुलियां ते चुप होदी सब कुछ कह दिया। ये थी मेरी ट्रीट। मुझे याद ही नहीं रहा था वीडियो बनाना, बस फिर आधी आधी कुछ भी खा ली, तो बस इतने में ही मेरा पेट। तो ये है हमारी आखिरी ट्रीट, ये है फीस्ट आइसक्रीम। थैंक यू साद भाई, वेलकम। तो ऐसे ही यहाँ पे मैं अपना व्लॉग एंड करता हूँ। तो ऐसे ही अगर रिस्पांस अच्छा है तो आगे व्लॉग आते रहेंगे मेरे, और शायद भी अगली बारी आप आओगे तो मेरी तरफ से आपको ट्रीट है। ठीक हो गया। ठीक है, अल्लाह हाफिज़।